एंड वेलकम टू यूथ आइकन्स, एक प्लेटफॉर्म जहाँ पे यूथ आके शेयर करते हैं हमसे अपने व्यूज। मैं कृषा आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने प्रोग्राम यूथ आइकन्स में। तो जैसे कि आपको पता है, हम हर हफ्ते एक नए सेलेब यूथ से बात करते हैं, और आज के हमारे सेलेब हैं स्विचर्स से डीजे प्रयास। स्विचर्स इज अ लीडिंग डीजे डुओ दैट हैज बीन रॉकिंग द स्टेज आफ्टर बीइंग परफॉर्म्ड विद वर्ल्ड फेमस आर्टिस्ट टिएस्टो। One of the DJ from the duo, Prayas, is here with me. He was born and brought up in Delhi. From an average school boy with an ambition to become a celebrated DJ, he had started his campaign to fight against the odds in the Indian society. Today, he has taken the industry by storm and set the stage on fire. This guy right here has been monumental in shaping the audio engineer's term among the Indian youth. Here are some extracts from our exclusive interview. Hi Prayas. Hi Krisha. How I need to say switches. Anything you guys want to. So how does it feel from being an average school boy and now sharing stage with famous artists like Marshmello, Sean Paul, Nuclea, Tiesto, and now giving interviews? First of all, a very good morning to you and to our viewers. So obviously it feels good when you get a chance to play with your idols. And yeah, it feels like really good when you get a chance to play alongside your idols on such massive stages in front of 20,000-25,000 people. Obviously, it feels great, yeah. So, how did you started your journey? You guys want to know Prayas' journey or Switcher's journey? From Prayas and then to Switcher's. That's an interesting question, guys. So, let me tell you guys, when I was 16 years old, I started my DJing career. And one of my friends were into this event line. So I guess I remember I was in class 11th. So my friend invited me to a party, and eventually my elder brother was into this line only, into event line only. So I asked my brother, bro, actually mujhe party pe jana hai raat ko. And us time wo event line mein tha, aur us time mujhe permission leni padti thi ghar se kyunki main chota tha. So I went to my mom and I was like, mom, I need to go to a party. So mom was like, which party? I said, mom, it's a night party. And the timing for the party is 10 in the night till 3 in the morning. So my mom was like, ki, jo aapko pata hai ki 11th class ke bachche ko itna allow nahi kiya jata ki wo raat ko parties karne jaye. So there was a club called Quantum in CSM Mall, Noida. So I went there. वो मेरी literally वो मेरी first एक night party जिसको मैं attend कर रहा था, और eventually वहाँ पे Sean Paul ही आया हुआ था, like Sean Paul was performing. So I went there. That first time मैंने वहाँ पे I saw a DJ and I was like, people are going bonkers on his tunes, and I was like, dude, that time I realized I want to be a DJ. Yeah. So that's my journey starts. That's how my journey starts basically. So yeah, and slowly, steadily, 2-3 साल तक मैंने देखा. So I went to my brother one day and I was like कि भैया मुझे DJ बनना है. And क्योंकि मेरा elder brother इस line में, event line में ही थे, वो he used to throw parties, he used to organize events and all. So I went to him and I told him कि भैया मुझे ये चीज़ करनी है. तो भैया was like कि okay, मैं बात करता हूँ. आपको पता है छोटा भाई होने का हमारे घर में, सिर्फ सबके घर, हमारे घरों में नहीं, सबके घरों में, इंसान तो आप लोग के घर में भी होगा कि बेनिफिट मिलता होगा आप लोगों को कि आप घर में छोटे हैं तो बड़ा भाई संभाल लेगा. सो दैट्स इट. तो मेरे ब्रदर मॉम डैड मेरे पेरेंट्स के पास गए एंड उन्होंने बोला कि प्रयास को ये चीज़ करना है. सो हम उसी क्लब में वापस गए जहाँ मैंने अपनी पहली नाइट पार्टी अटेंड करी थी. तो वहाँ पे एक डीजे प्ले कर रहे थे जो आज मेरे सर हैं, जो मेरे गुरु हैं, और उनका नाम मैं बता देता हूँ. हिज नेम इज़ डीजे एडी और नाउ हिज स्टेज नेम इज़ टेरेजैक इन इलेक्ट्रॉनिक म्यूज़िक. सो तो मेरे ब्रदर जानते थे उन्हें, तो वो भी इवेंट्स करवाते रहते थे. सो मेरे ब्रदर वहाँ पे गए एंड ही वॉज लाइक कि भाई मेरा एक छोटा भाई है, उसको ये चीज़ डीजेइंग सीखनी है. सो उसने बोला ठीक है, लेट्स कैचअप इन द नाइट.
इवेंट खत्म हुआ तो फिर हम लोग ऐसे ही, जो पता है आपको लड़के लड़के जब मिलते हैं फिर क्या करते हैं, नाइट आउट पे जाते हैं सारे, ठीक है, चाय वाय पीते हैं और सब कुछ करते हैं। तो हम लोग जब गए और हमने किया, तो लेट मी टेल यू गाइस, जब मैं 11th में था, जब, और आपको तो शायद पता ही होगा कृषा कि आप तो मेरे साथ ही पढ़ी हुई हैं मेरे स्कूल में, वी वर इन द सेम स्कूल गाइस, अल्कॉन पब्लिक स्कूल। सो या, तो वी वेंट, हम लोग गए नाइट आउट पे गए, तो मैंने उनको बोला कि यार, दैट टाइम मैं उन्हें नाम से बुलाया करता था, मैंने कहा एडी मुझे डीजेइंग सिखा दे। तो ही इज़ लाइक, बहुत हंसा वो मेरे मुंह पे, हंसे वो मेरे मुंह पे बहुत ज़्यादा कि तू कहाँ सीखेगा, तू अभी ये है, तू वो है, बच्चा है एंड ऑल। तो जैसे लोग, आपको पता है लोगों को जब टालना होता है तो लोग कैसे टालते हैं, तो उन्होंने बस टालने के लिए मुझे बोला, ही वॉज लाइक कि डू वन थिंग, तू 2 महीने सिर्फ अभी सिर्फ म्यूज़िक की नॉलेज बढ़ा कि VH1 देख और 9XO देख और ये सब देख, चैनल्स देख, उसके म्यूज़िक की नॉलेज बढ़ा, उसके बाद 2 महीने बाद बात करेंगे। सो आई रियलाइज कि हाँ, ये थोड़ा सा मुझे टाल रहा है, बट उन्हें पता नहीं था कि मेरा बहुत ज़्यादा मन कर चुका था उस टाइम पे कि इस आई वॉन्ट टू बी ए DJ, लाइक डेस्परेटली फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम आई रियलाइज कि या आई वॉन्ट टू बी ए DJ। सो 2 महीने मैं मुझे आज तक याद है कि मेरी मॉम भी सोचती थी कि ये कमरे में बंद करके अपने ये करता क्या है लड़का, ये पूरे तेज़ वॉल्यूम सुन के। तो जैसे तैसे 2 महीने बीते एंड आई वेंट टू एडी सर प्लेस। सो ही वॉज लाइक कि भाई तू कहाँ था 2 महीने, मैंने कहा आपने बोला था कि करके आओ, मैं करके आया। तो उन्होंने जनरली मेरा एक टेस्ट लिया, उन्होंने मुझे कुछ क्वेश्चंस दिए, देवर लाइक अराउंड 10 to 12 क्वेश्चंस अबाउट म्यूज़िक। एंड मेरे आज तक स्कूल में, लेट मी टेल यू गाइज, मेरे आज तक स्कूल में अगर 25 या 25 नंबर का पेपर होता था तो चाहे वो जोन सा मर्जी सब्जेक्ट हो, मैं उसमें टॉप करता था बट नीचे से, ठीक है, आई गॉट लाइक मतलब 5 नंबर 6 नंबर आते थे, बट पहली बार मेरा कोई ऐसा टेस्ट हुआ जिसमें मेरे 12 out of 12 आए। सो आई फील प्राउड दैट टाइम। सो या उसके बाद हमारी क्लासेस स्टार्ट हुई, उसके बाद व्हेन आई लर्न कम्प्लीटली, जब मैंने पूरी डीजेइंग सीख ली, तो दैट्स हाउ प्रयास की, मतलब प्रयास की जर्नी ये थी क्वांटम तक की। और ये तो सिर्फ एक प्रयास की जर्नी थी, लेट मी टेल यू गाइस, प्रयास हैज प्लेड लाइक इन ईच एंड एवरी क्लब इन दिल्ली, ईच एंड एवरी क्लब इन दिल्ली आई हैव कवर्ड, प्रयास हैज कवर्ड। सो या, सो दैट्स हाउ प्रयास जर्नी स्टार्ट्स, एंड स्लोली एंड स्टेडली 1 साल होता गया, 2 साल होता गया, तब मैं जिस क्लब में मैं पहली बार गया था, जिस क्लब में मैं पहली बार अपने एज अ नाइट पार्टी के लिए गया था, उसी के डीजे से मैंने सीखा और वहीं पे मैंने काम करना स्टार्ट कर दिया व्हेन आई वाज 16 years old गाइस। आई एम टेलिंग यू बार बार ये 16 years old, क्योंकि उस टाइम पे लोगों को आज के टाइम पे भी ये चीज़ नहीं पता होता कि उनको क्या परस्यू करना है। तो बेसिकली मैं ये आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि व्हेन आई वाज 16 years old कि मुझे ये चीज़ पता लग चुकी थी कि मुझे लाइफ में ये चीज़ करनी है। तो मैंने वहाँ पे फिर एज उनको असिस्ट किया, एज एन असिस्टेंट डीजे वहाँ पे बना, और धीरे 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 2 साल हुए, फिर मैं उस क्लब से हटा, फिर मैं डीजे प्रयास के नाम से बहुत सारे क्लब्स में मैंने प्ले किया एंड थोड़ा थोड़ा लोग मुझे जानने लगे हर जगह मैं जब प्ले करने गया। सो ऑब्वियसली इट फील्स गुड जब लोग आपको जानते हैं और लोग पहचानते हैं, और जब आप चल रहे होते हैं कि हाँ ब्रो मैंने उसे वहाँ पे देखा है, आजकल के जो लड़के और लड़कियाँ देखते हैं, तो सी इट फील्स गुड। उसके बाद अगर हम दूसरी जर्नी देखें, हाउ स्विचर्स बिगन, अगर ये देखा जाए तो आई रिमेंबर आई वॉज 19 years old व्हेन आई वॉज परस्यूइंग ऑडियो इंजीनियरिंग कोर्स इन गुड़गांव। सो आई मेट अ गाय ओवर देयर, ही वॉज इन माई बैच ओनली, and right now he is the other half of switchers, tarun mishra, he is a very talented guy. So yeah, uske baad humne audio engineering course start kiya, then we thought ki yaar let's make a team, hum dono kuch karte hain saath mein, to idea aaye hamare dimag mein kuch ki naam karte hain, matlab hame ab basically prayas jo tha wo he was into bollywood music, let me tell you guys, let me specify this thing, प्रयास वॉज इन बॉलीवुड म्यूज़िक। सो स्लोली एंड स्टेडली मेरा इलेक्ट्रॉनिक म्यूज़िक की तरफ फोकस काफ़ी बढ़ता गया। जब मैं अकेडमी में गया, मैंने देखा कि उस अकेडमी में इलेक्ट्रॉनिक म्यूज़िक, वेस्टर्न टच देखा क्या होता है क्या नहीं होता,
उसके बाद मेरा बहुत ज़्यादा मन किया बेसिकली कि मैं इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक में जाऊँ. देन आई थॉट कि यार इससे बात करते हैं तरुण से और लेट्स मेक अ डुओ, डीजे डुओ. देन वी नेम, देन दिस नेम स्विचर्स केम अप. दैट्स हाउ स्विचर्स केम अप. और हमने फिर देखा और स्विचर्स फर्स्ट ब्रेक वॉज दैट टीएस्टो वाला थे. वी गॉट अ चांस टू प्ले विद टीएस्टो. आई स्टिल रिमेम्बर कि एक बार देर वॉज अ कॉम्पिटिशन गोइंग ऑन एंड वी पार्टिसिपेटेड इन दैट कॉम्पिटिशन. एंड जो विनर्स होते तो विनर्स को चांस मिलता सनबर्न बैंगलोर प्ले करने के लिए. और जब वहाँ पर टीएस्टो आ रहे थे सो टीएस्टो वॉज लाइक कि मतलब कौन नहीं करना चाहता टीएस्टो. टीएस्टो इज़ अ लेजेंड इन दिस इंडस्ट्री, म्यूजिक इंडस्ट्री. सो आई थॉट कि लेट्स पार्टिसिपेट इन द कॉम्पिटिशन. तब हमने तब स्विचर्स नहीं था, तब तरुण एंड प्रयास जो पार्टनर्स हैं स्विचर्स के, उन्होंने सोचा कि पार्टिसिपेट करते हैं. एंड लेट मी टेल यू गाइस, देवर लाइक अराउंड 20,000 पार्टिसिपेंट्स. और 20,000 पार्टिसिपेंट्स में से सिर्फ तीन पार्टिसिपेंट मतलब तीन चूज होने थे. और वी गॉट सेलेक्टेड एंड वी जस्ट गॉट अ कॉल कि तुम्हें सनबर्न से कॉल आया कि तुम्हें आना है और प्ले करना है. सो स्विचर्स का पहला ब्रेक वो था. सो दैट वॉज माई होल प्रयास जर्नी एज वेल एज स्विचर्स जर्नी. दैट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग. हमारी जनता जानना चाहती है आपसे कि आपकी लाइफ का लोएस्ट पॉइंट अभी तक क्या रहा. बेसिकली देर इज नो स्पेसिफिक लोएस्ट पॉइंट इन माई डीजे जर्नी. बट या आई कैन से आई वॉज प्लेइंग इन अ कैंपस शो. देर इज अ कॉलेज नोन एज DTU, दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी. एंड आई रिमेम्बर कि आई प्लेड लाइक वर्स्ट. दैट वॉज माई वर्स्ट प्लेइंग एंड आई न्यू दैट आई एम प्लेइंग वर्स्ट. आई न्यू मतलब मुझे पता वहाँ पर लग रहा था कि तू क्या कर रहा है. आई वॉज प्रीटी नर्वस दैट 50,000 पीपल वर स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ मी. आई वॉज लाइक टोटली शॉक्ड. पता नहीं आई डोंट नो मुझे क्या वट हैपन टू मी दैट टाइम. मुझे नहीं पता मुझे क्या हो गया था एकदम से. बट या दैट वॉज द लोएस्ट पॉइंट आई फील. दैट वॉज द माई लोएस्ट पॉइंट. मुझे जब लगा कि हाँ मुझे क्या हो गया. जब मैंने प्ले और मुझे ये चीज़ पता है कि मैं वहाँ पर अच्छे से प्ले नहीं कर पाया. आई गॉट प्रीटी नर्वस. सो या दैट वॉज माई. आपकी इस जर्नी में आपका सपोर्ट सिस्टम और स्ट्रेंथ कौन रहा है? अगेन दैट्स एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. माय बिगेस्ट स्ट्रेंथ इज माय एल्डर ब्रदर. हिज नेम इज आश्रय. एंड अगर वो नहीं होते, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, जो बड़े भाई का सपोर्ट होता है, जो पेरेंट्स आपसे आपके लिए झूठ बोलता है और पेरेंट्स से लड़ जाते हैं. वैसे आजकल के टाइम में मुझे नहीं लगता है सच कोई. आजकल तो देखा जाए तो भाई भाई का एक दूसरे का कोई बात नहीं करते और ये सब. बट हमारे यहाँ नहीं है ये चीज़. अगर वो नहीं होते मैं आज यहाँ तक नहीं पहुँच पाता, टू बी वेरी ऑनेस्ट. और अभी तक जो भी मेरा सपोर्ट रहा है, मेरी फैमिली रही है सबसे ज़्यादा. मेनली ऑल क्रेडिट गोज टू माई ब्रदर आश्रय मक्कड़. एंड ये वीडियो देखेंगे तो काफ़ी डूड वो प्राउड होंगे. क्वाइट इंटरेस्टिंग वन. When you're not joking around, what can we find you doing? Dude, eating, as you can see. And eating plus watching TV, watching comedy shows. I love to watch comedy shows, bro. Guys, I love watching comedy shows plus eat. I love food. My love for food is immense. So, yeah. आप बहुत लोगों के रोल मॉडल होंगे. आपका रोल मॉडल कौन था? ये तो पता नहीं कि मैं बहुतों का रोल मॉडल हूँ, क्योंकि मैं अभी इस लायक नहीं समझता हूँ, क्योंकि मैंने अपनी जर्नी अभी जस्ट कुछ सालों पहले स्टार्ट करी है. बट हाँ, मेरा रोल मॉडल दिस गाय कॉल्ड उदयन सागर. एंड लेट मी टेल यू गाइस, हिज स्टेज नेम इज, अगर आप उदयन सागर नहीं समझ पा रहे हैं बट आप ये ज़रूर समझ पाएंगे उसका नाम. हिज स्टेज नेम इज़ न्यूक्लिया. एंड उस शख्स ने, मैं आपको बताना चाहूँगा, वो हमारी इंडस्ट्री के, इफ़ यू गाइज वॉन्ट टू बी ए डीजे. अगर मैं आपको ये भी बताता हूँ, अगर आपको इस लाइन में कभी भी सोचना है कि आपको जाना है या आपको ये लाइन परस्यू करनी है. लोग देखते हैं इंटरनेशनल डीजेस को कि हाँ वो एक इंटरनेशनल आदमी, एक फॉरेनर वहाँ पे खड़े होकर बजा रहा है, इस इंटरनेशनल म्यूजिक फेस्टिवल में बजा रहा है तो हमें उसकी तरह बनना है. गाइज प्लीज़ डोंट फॉलो दिस. ये चीज़ मत पहले अपने देश में देखो कि आप किस कंट्री में रह रहे हो. इस कंट्री में इतना ज़्यादा टैलेंट है. आज वो एक शख्स जिसकी मैं बात कर रहा हूँ आपसे, न्यूक्लिया, वो एक ऐसे शख्स बन चुके हैं इस वक्त कि उन्होंने 18 साल मेहनत करी है. लाइक माय सेकंड अवतार
is switchers. My first avatar was Prayas, my second avatar is switchers. ऐसे ही उस शख्स का 12th अवतार है ये न्यूक्लिया, उससे पहले 11th अलग अलग नामों से उस शख्स ने बजाया, उसे कोई नहीं जानता था. इवन आप भी काफ़ी गाने सुनते होंगे न्यूक्लिया के, अगर आप देखा जाए तो इवन ऑडियंस को भी है, अगर जो मैं बोल रहा हूँ ये चीज़ सबको पता होगा हु इज़ न्यूक्लिया. फॉर मी या ही इज़ माई रोल मॉडल, और वो सिर्फ मेरा ही नहीं, वो एक सबका रोल मॉडल होना चाहिए, क्योंकि उस शख्स ने 16-17 साल मेहनत करी है. क्योंकि अच्छे अच्छे आदमी टूट जाते हैं, जिसको फैमिली सपोर्ट, कि आपकी फैमिली भी आपको कब तक सपोर्ट करेगी कि जब तक आपके पास टाइम होगा. उसके पास कुछ नहीं था, उसने शादी करी, उसकी वाइफ का सपोर्ट उसको मिला, और आज पूरी दुनिया जानती है ही इज़ लाइक, ही इज़ नॉट अ नेशनल आर्टिस्ट, ही इज़ एन इंटरनेशनल आर्टिस्ट फॉर मी. सो या माई रोल मॉडल इज सर न्यूक्लिया. What advice would you like to give budding DJ artists or people inspiring to become good DJ in future? There's only one advice. You guys, you should have to be like passionate. It's all about passion, guys. Let me tell you, it's all about passion. If you are doing something with passion, you can achieve anything in life. Anything. मतलब, if you are doing, let me give you an example. एक शेफ़ है, एक रेस्टोरेंट के अंदर शेफ़ है, अगर वो खाना बना रहा है, आपने सपोज़ बटर चिकन ऑर्डर किया, और अगर आपके सामने आके बटर चिकन आ गया, बट वो चीज़ उसने अपने पैशन से नहीं बनाई, तो आप भी बोलोगे कि यार वो टेस्ट अच्छा नहीं है. अगर वो चीज़ वो पैशन से बना रहा है, जो भी चीज़, कहने का मकसद ये है गाइस मेरा, कि जो भी चीज़ आप पैशन से करेंगे वो चीज़ अच्छी होगी ही होगी. आई वॉज पैशनेट अबाउट माई म्यूज़िक, that's why I'm pursuing this line. आपने passionate की बात करी, तो क्या हमारी जनता passionate को एक quality माने अच्छा DJ बनने के लिए? Amazing question again. Good DJ बनने की एक तो सबसे बड़ी quality you have to be passionate. Second, you need to update yourself day by day in terms of music. You should be updated. That's all I want to like give advice. You should be updated. You should know about the म्यूज़िक एंड बिलबोर्ड्स पे क्या चल रहा है, आईट्यून्स पे क्या चल रहा है, बीटपोर्ट पे क्या चल रहा है. और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, डीजे एक ऐसी चीज़ होती है जो अपने लिए कुछ नहीं करता. हम लोगों को बेसिकली लगता है कि हाँ, बाहर से अगर हम देखें कि ये बंदा प्ले कर रहा है या ये कर रहा है, बहुत अच्छा होगा, इसकी लाइफ बहुत क्रेजी होगी, इसकी लाइफ बहुत इंटरेस्टिंग होगी, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता. डीजे को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है. और जैसे कि आपने बताया कि आपको जनता बताती है कौन से सॉन्ग्स प्ले करने चाहिए, आपको सबसे ज़्यादा कौन से सॉन्ग्स प्ले करने की रिक्वेस्ट आई है? कई गाना था डेस्पासीतो, और ये भी सबने सुना होगा आई गेस. तो ये गाने की रिक्वेस्ट मेरे पास अब तक बहुत ज़्यादा अमाउंट में आई है. मैं जहाँ भी गया हूँ कि क्राउड इज़ लाइक प्लीज़ प्ले डेस्पासीतो, प्लीज़ प्ले डेस्पासीतो. So yeah, that was one track. So don't you think the remix of old songs by the DJs is deteriorating the quality of original songs? And plus, हमारे classical music का क्या होगा, जो हमारा youth है वो western music की तरफ जाता जा रहा है. There is a track, हम तुम एक कमरे में बंद हो, viewers को भी पता होगा ये कौन सा गाना है, ठीक है. आप उस original track को हम तुम एक कमरे में बंद हो और चाबी खो जाए, अगर मैं किसी को खड़ा करूंगा और वो ओरिजिनल ट्रैक बजाऊंगा, क्या आपको लगता है वो नाचेंगे? नहीं नाचेंगे. उसी ट्रैक को कोई डीजे रिमिक्स करता है, लोगों को ग्रूव करवाने के लिए, डांस करवाने के लिए क्या चीज़ ज़रूरी होती है? इट्स बीट्स, राइट? इफ़ यू आर स्टैंडिंग इन द क्लब और आप सोच रहे हो कि मैं ओरिजिनल गाना बजा दूं, तो फिर आप क्लब में क्यों आए हो? अगर आपको ओरिजिनल गाने सुनने हैं, तो ये हमने, ये लोगों की ही डिमांड होती है कि उनको पुराने गाने. इससे क्या होता है कि पुराने गाने भी रहते हैं, प्लस जो उन क्लब बैंगर्स के लिए चाहिए, प्लस क्लब बैंगर्स के लिए भी वो रीमिक्स होते हैं. Yeah.
इस इंडस्ट्री ने सबसे बड़ा लेसन क्या सिखाया? वन थिंग आई लर्न फ्रॉम दिस इंडस्ट्री इज टू बी योर सेल्फ, टू बी माई सेल्फ. लाइक मुझे ये चीज़ बहुत, ये इंडस्ट्री ऐसी है, इट्स द सेम इंडस्ट्री एज बॉलीवुड इंडस्ट्री, राइट? इट्स एन आर्टिस्ट इंडस्ट्री. बहुत लोग आपको मिलेंगे, बहुत फेक लोग. ये पूरी इंडस्ट्री ही, मैं जहाँ तक मैंने अभी तक नोटिस किया, मुझे इस इंडस्ट्री में आज 6 साल हो गए. 17th of November को मेरा अभी 7 साल हो जाएगा. सो 6 साल मैं इस इंडस्ट्री में रहा और मैंने अभी तक यही सीखा है कि जस्ट बी द वे यू आर, डोंट फेक. क्योंकि इस लाइन के अंदर, इस इंडस्ट्री के अंदर इतने फेक लोग हैं, इतने फेक लोग हैं, और आपको पल पल पे, कदम कदम पे, लेट मी टेल यू गाइस कि आप अच्छे लोग भी मिलते चलेंगे, बुरे लोग भी मिलते चलेंगे, बट आपका ये काम होना चाहिए कि अच्छों को पकड़ो और बुरों को छोड़ो. क्योंकि नाइट लाइफ है, जब नाइट लाइफ आ जाती है, मैं एक्सप्लेन ज़्यादा नहीं करना चाहूँगा, आप भी ये चीज़ समझ रहे हैं कि मैं किन चीज़ों के बारे में बात कर रहा हूँ. बहुत चीज़ें आपको भटकाएंगी, बहुत चीज़ें, बट ये कुछ लोग इस इंडस्ट्री में आपको ऐसे भी मिलेंगे, अच्छे होंगे, बट आपको पहचानना होगा. इस इंडस्ट्री में लोगों को पहचानना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. सो या अभी तक मैंने ये चीज़ इंडस्ट्री ने सिखाई है, जस्ट टू बी माई सेल्फ, जस्ट टू बी योर सेल्फ, कि आप कैसे रहो, जैसे हो वैसे रहो, जस्ट डू वॉट यू लव, लव वॉट यू डू. जैसे कि हमें प्रयास ने बताया, बी योर सेल्फ, यू जस्ट डोंट नीड टू फेक थिंग्स जस्ट टू इम्प्रेस अदर्स, यू आर ब्यूटिफुल इन इटसेल्फ. थैंक यू सो मच प्रयास, थैंक यू फॉर शेयरिंग योर इनसाइड जर्नीज एंड स्टोरीज विद अस. आई होप यू बी एबल टू सेट द बेंच मार्क सेट बाय द बिग नेम्स इन द इंडस्ट्री टू बी द बेस्ट डीजे इन द कंट्री. आज के लिए बस इतना ही, अगले हफ्ते हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए सेलेब यूथ के साथ. आपको हमारा प्रोग्राम कैसे लगा हमें ज़रूर बताइए. हमारी ईमेल आईडी है youthicons@gmail.com. थैंक यू सो मच.